ब्रीच बिटवीन टू सिलेंडर, अगर दो सिलेंडर के बीच में हेड गैस्केट खराब हो जाती है तो होगा ये कि एक सिलेंडर की जो मे बी जब कंप्रेशन स्ट्रोक है या एग्जॉस्ट स्ट्रोक है, दोनों सूरतों में जो कंप्रेशन गैसेस हैं वो शिफ्ट कर जाएंगी एक सिलेंडर से दूसरे सिलेंडर में। अब ये याद रखिए कि जब एक सिलेंडर टॉप पे होता है कंप्रेशन स्ट्रोक में होगा तो दूसरा सिलेंडर कंप्रेशन स्ट्रोक पुली पे नहीं आया होगा। तो इस सूरत में होगा ये कि जो कंप्रेशन स्ट्रोक में है सिलेंडर, उससे गैसेस कंप्रेशन जो निकलेगा वो एस्केप करेगा और इस ब्रीच जो कि हेड गैस्केट की हुई है वहां से होके दूसरे सिलेंडर में शिफ्ट होगा, जिसमें हो सकता है इनटेक वाल्व ओपन हो या एग्जॉस्ट के वाल्व ओपन हो, तो कंप्रेशन लॉस होगा इस सिलेंडर के अंदर। तो कंप्रेशन लॉसेज होंगे। कंप्रेशन लॉस एक सिलेंडर के अंदर होना स्ट्रेट अवे डायरेक्टली इम्पैक्ट करता है ना सिर्फ आपकी फ्यूल इकोनॉमी को, बल्कि सिम्टम्स की हम बात कर रहे हैं, ना सिर्फ फ्यूल इकोनॉमी को हैम्पर करेगा कि कंप्रेशन